बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैर से होंगे। लें जी, आज हम आए हैं जी बडियाना मंडी, जो कि सियालकोट से तकरीबन 15-17 किलोमीटर के फासले पर लगती है। बिल्कुल मेन रोड के ऊपर है, बडियाना चौक में लगती है ये मंडी। तो ये मंडी 2-3 पार्ट में आएगी। इनमें बकरियाँ भी हैं, बकरे भी हैं, ठीक है जी। बाकी आपको सारी डिटेल देते हैं कि मंडी में क्या रेट्स वगैरह चल रहे हैं। तो जो दोस्त चैनल पे नए हैं उनसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। तो बाकी चलते हैं, डिटेल लेते हैं। ये देखिए बीतल बकरी है माशाल्लाह। बाकी इनकी डिटेल लेते हैं जिस वन बाय वन करके सबसे। ये देखिए बकरी, शो करें आप बकरी का। बकरी कमज़ोर है। जी उस्ताद जी की ना जे तुहाडा? अरसलान। अरसलान यार एदी डिटेल दो वो बकरी दी, खोलो हाँ जरा। सूना ली जे किन्ने महीने दी गब्बन है? 3 महीने तो उत्ते हुए। ये जी शो करें आप बकरी का। अरे मुंह खोलो सा जरा, किन्ने दान दिखाओ तो सही। जवान है जी, देख लें आप। 3 माह की गब्बन बता रहे हैं। तेरे पैसे किन्ने ने? 70 फाइनल जिथे दे सड़नी है। 65 में कह रहे हैं जी फाइनल। ठीक है, जिस दोस्त को पसंद हो नंबर दे दूंगा मैं। आगे देखते हैं, अगली दिखाओ जी। ये देखे जी, ये लेके आने लगे आगे। दूसरी नंबर 2 पे ये आ रही है। ये मैं आपको इसका फेस दिखा दूं, सींग देख लें, कान देख लें इसके। ठीक है जी, ये भी है, मैं आपको दिखाता हूँ वन बाय वन करके। है किन्ने दान जे? 4 दांत में पट है जी। एले लैदा ये बकरा है इसके पीछे, नागरा बकरा। कितनी देर दा? 3 माह का है जी बच्चा। ये बहाना लाओ सा जरा एक दो तो पार्सल 4 माशाल्लाह। किनवा सुआ है? पहले किन्ने पैसे मांगते हो? 1,40,000। जिथे फाइनल किथे दे देंगे? नहीं, जिथे दे सड़नी हो दसो। ये है जी बकरे का शौक करें आप माशाल्लाह। की फाइनल होएगा ਇਹਦਾ? प्यार मोहब्बत हो जाएगा जी, मौके पे आके आप लोग कर सकते हैं। ठीक है जी, बाकी आगे देखते हैं। ये देखिए शौक करें बकरी का। है की है मुंह? 8 दंद गबन है। जवान है जी मुंह से। 15 दिन कह रहे हैं लेती है। मैं बाकी आपको दिखा देता हूँ। ठीक है जी, दूध उतार रही है। ये देख लें, लेंथ अच्छी है बकरी की, कान भी अच्छे हैं इसके माशाल्लाह। चले ए वो जी, ए भी सून वाली है। किनवा सुआ था? तीसरा सुआ। ते मुंह जवान ही है। कितनी देर की गब्बन है? 3 माह की गब्बन है जी। ये सारी गब्बन बकरी हैं ये। ठीक है, अगे आ गई नागरी। ऐसा की है? 1,20,000। किन्ने महीने की गब्बन है? 2 महीने 10 दिन की गब्बन है जी। ये कंफर्म है? कंफर्म गब्बन है? ये देख लें जी इसका छोटा, एक थान छोटा वैसे इसका। किन्नवा सुबह जे? तीसरा। वो वाले जेडी सी तीसरा। ये ब्रीडर का शौक करे माशाल्लाह।
झालर चेक करें इसकी। चट्टे से अच्छी क्वालिटी का मिलते हैं माशाल्लाह। ऐसे कितने पैसे ने? 1,60,000 रुपया जी इसका। मौके पे प्यार मोहब्बत हो जाएगी। मुंह से 6 दांत है, ठीक है जी। बाकी ये कुछ पट्टे भी हैं। ये 30 35 हज़ार रुपया मांग रहे हैं इनका। ये देखो मैं आपको फिर दिखा देता हूँ। नंबर यार अपना 0301 00 79 024 की ना है अरसलान। ये हर मंडी में जाते हैं। ये लाहौर में, गुजराले, सियालकोट, ठीक है जी। ये सियालकोट की इतवार को मंडी लगती है यहाँ पे, ठीक है जी। जिस भाई को चाहिए और रब्ता कर लीजिएगा इनके साथ जी। ये देखे जी, देसी है, सियालकोटी में आ रही है, ठीक है जी। गब्बन है ये। कितने महीने की गब्बन है? 10-15 दिन लेती है। मुँह कीजिए छिगी। किनवा सुआ? तीसरा सुआ। किन्ने पैसे ज्यादा जेड़े लीले दे ने? कोई प्यार मोहब्बत? मौके पे कमी पेशी हो जाएगी जी। 70,000 मांग रहे हैं। आगे ये आ गई है सिंधी में। ए जेड़ी है ए किन्ने महीने दी है? ए किन्ने पैसे? 50,000 रुपया जी। आगे ये पट्ठा आ गई है। 4 महीने की गब्बन, ठीक है। 45,000 जी। ये 3.5 माह की गब्बन है जी। 40,000 रुपया मांग रहे हैं इसका। ये मैं इसका आपको भी दिखा देता हूँ। 40,000 रुपया रेट। कुछ बकरियों के तेज हैं, कुछ के कम है। कोई अच्छी बकरियों के रेट ज्यादा है। हाँ जी। आगे ये बकरी आ रही है, लाल हल्दी बकरी है माशाल्लाह। हाइट भी अच्छी है इसकी। पहला सुआ है, दूसरा सुआ। कितने पैसे आते? 65 जी। आगे ये आ गई है फिर उसके साथ वाली 3 माह की गब्बन है जी। 45,000 रुपया जी। आगे ये मक्खी चीनी आ गई सिंगों के बगैर। खूबसूरत हेल्दी बकरी है माशाल्लाह। 4 माह की गब्बन है जी। 47,000। आगे ये बच्चे भी आ गए हैं, बच्चों का शौकर है माशाल्लाह। है किन्ने दा जे बच्चा? ये बच्चा 16,000 का मादी है जी। आगे ये ब्लैक दूध वाली आ गई जी बच्ची। ये देखो माशाल्लाह। ये 50,000 रुपए की जी बच्चा है इसके साथ। ये वाला लाओ सा 1 मिनट अदा झोला खोलियो। हाँ ये देखे जी चटा इसका माशाल्लाह। आगे ये आ गई है जी। ये भी अच्छी बकरी है। लेंथ बहुत ज्यादा है इस बकरी के पास। तो मैं दिखा देता हूँ इसका चटा। ए कितने महीने की गब्बन है? ये 20 दिन में सुएगी। 20 दिन लेती है जी ये, ठीक है। ऐसे कितने पैसे? 95,000 जी। आगे ये टेडी में आ गई है दोगली। ऐसे कितने पैसे जे? 36,000 की जी। कितनी देर की गब्बन? किनवा सुआ है? दूसरा मुँह कीजिए चौकी। आगे ये आ गई है जी क्रॉस में एक और देसी। ए दूध वाली है?
हाँ ये 2 साल। अच्छा, ये माशाल्लाह दूध वाली है। ऐसे कितने पैसे जे? ऐसा झोला खोलियो 60,000। 60,000। बाकी ये गब्बन है जी, यही है 30 से लेके 95,000 रुपये तक इनका, इनके पास माल है। अपना नंबर बोल दो वो। 0304 04 50 10 780 जी। ठीक हो गया। ये बकरी का शौक करें जी माशाल्लाह, हेल्दी बहुत ज्यादा माशाल्लाह। इसके दांत कितने हैं खान भाई? कितने दांत में है? 4 दांत में। कितना सुआ है ये? नहीं, कितनी अभी कितनी दफा इसने बच्चे दिए? 2 दफा। पैसे कितने हैं इसके? 70,000। फाइनल कितने में देनी है? बस करो तुम। बताओ आप बताओ, क्योंकि हमारे दोस्त देखेंगे ना, जिसको पसंद होगी वो फिर आप हम उसको रेट बता। 50,000 में मिल जाएगी? हाँ, कितने में होगी फिर बताओ? 5 कम दे दो। 5,000 कम जी। देख ले जी, आप जिसको भाई को समझ आए वो इनसे रब्ता कर ले। नंबर बोल दो अपना। 0306 46 13 910। क्या नाम है? जमील, जमील खान। ठीक है।